नमस्कार, आप देख रहे हैं सच्चाई जनता तक। बिग ब्रेकिंग उन्नाव खबर भगवंतनगर से, जहां बैसवाड़ा सेवक के नाम से मशहूर विधायक आशुतोष शुक्ला जी ने आज क्षतिग्रस्त गधेवा पुल पर अचानक पहुंचे। बताते चले कि गंगा नदी पर कई गांवों के आवागमन हेतु प्रयोग किए जाने वाले कर्मी गधेवा पुल के पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो जाने पर 6 महीने पहले मैंने मरम्मत करवाकर तात्कालिक रूप से चालू करवाया था, परंतु बाढ़ जैसी स्थितियों में उस पर रेती इकट्ठा हो जाने की वजह से आवागमन में पुनः बाधा उत्पन्न हो जाती है। आज एसडीएम द्विवेदी जी, अधिशासी अभियंता पीडब्ल्यूडी एवं अन्य अधिकारियों के साथ पुल का पुनः निरीक्षण किया और समस्या के निस्तारण के लिए आदेशित किया।